नमस्कार दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इलेक्ट्रो होम्योपैथी मेडिसिन में खास मेडिसिन, मेरा विशिष्ट सफल अनुभव, सूखी खांसी, गले की सुरसुरी। सूखी खांसी अक्सर फेफड़ों संबंधी कुछ समस्याओं जैसे ब्रोंकाइटिस, निमोनिया व अस्थमा, एलर्जी और जुकाम जैसी रोगों के कारण होती भी है। और वहीं कुछ लोगों को धूम्रपान करने से अथवा ठंडे चीज़ें खाने से या तले हुए खाद्य पदार्थ खाने से भी सूखी खांसी की ये समस्या होती है। कई लोगों को ठंडी हवाएं अगर सीने में लग जाए तो भी सूखी खांसी बार बार होती है। उसके लिए बेस्ट मेडिसिन इलेक्ट्रो होम्योपैथी मेडिसिन। आप अपना पेन कलम ला के लिख लीजिए, एकदम बेस्ट सफल मेरा तजुर्बा है। मेडिसिन नेम S4REP1C1L2 रेशियो 147 में आप D4 बनाइए और हर 3 घंटे पर 10-10 बूंद एक कप गुनगुने पानी से लीजिए। आपकी बार बार होने वाली खांसी से आप छुटकारा पा सकते हैं। एकदम बेस्ट सफल इलेक्ट्रो होम्योपैथी शुद्ध हर्बल स्प्रे एजेंस है। आप ज़रूर प्रयोग करें।